नाम बच्ची आज सुबह खाना बना रही थी, 14 साल की। पुरानी दीवार थी कच्ची, गिर गई जिससे बच्ची मर गई और माँ घायल है बुरी तरीके से। ये किस गांव की घटना है? ग्राम सभा नटौली, थाना सारगंज, जिला जौनपुर। आपका क्या नाम है? सुरेंद्र यादव, प्रधान नटौली। शाहगंज की नटोरी गांव में अंशिका यादव और सन ऑफ कमलेश यादव आज सुबह 7 बजे उनकी दीवार गिरने से डेथ हो गई है। तुरंत राजस्व विभाग मौके पे चली गई और उसके मौके पे उसका परिवार वालों से मिले, क्योंकि ये दीवार गिरी है इसके लिए उनको आपदा की राशि जो मिलती है कॉम्पनसेशन के रूप में, उनको 4 लाख की आपदा की राशि मिलेगी और जो उनके घर गिरा है उसका भी उनको आपदा का कॉम्पनसेशन दिया जाएगा। थैंक यू। उसकी माँ जो घायल जो माँ की है उनको इलाज किया जा रहा है और उनका जो भी आपदा में राहत राशि मिलती है उनको उपलब्ध कराया जाए ताकि उनको मदद हो सके। थैंक यू।